हेलो फ्रेंड्स, आप सबका फिर से स्वागत है मेरी सखी रिद्धि यूट्यूब चैनल पर। आज जो मैं ये छोटा वीडियो लेकर आई हूँ वो बहुत इम्पोर्टेंट है, तो इसको ज़रूर देखना, सुनना, समझना और लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट भी करना। आपको पता ही है कि ये समय जो हम सबके लिए है ये बहुत ज़्यादा क्रिटिकल और कठिन है, क्योंकि ऑक्सीजन की लोगों को कमी हो रही है। हर जगह, हर देश के हिस्से में यही तकलीफ लोगों के मुंह से हम सुन रहे हैं। तो मेरे पास एक छोटा सा एक क्विक सोल्यूशन मुझे ध्यान आया, जो मुझे लगा आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए। यस, कपूरदानी एयर फ्रेशनर। ये तो आपको पता ही होगा। अगर आपने अभी तक ये ट्राई नहीं किया है तो मेरे सजेशन के अनुसार आपको ये ट्राई करना चाहिए। कपूरदानी सिंपली मैंने तो ये ली थी वास्तु मैजिक विनायक कपूरदानी, जो कि इजीली किसी भी पूजा पाठ सामान रखने वाले दुकान पर आपको मिल जाएगा। वहाँ से आप खरीदिए ऐसी कपूरदानी। और ये कैसा दिखता है मैं आपको बता देती हूँ, सो दैट यू गेट एन क्लियर आइडिया। ये देखिए, ये कुछ इस तरीके से दिखता है। जिस आपको करना ये है कि इसको प्लग इन करना है। जैसे ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, इस प्लेट के अंदर कपूर डाल देना है। कपूर की सुगंध को इनहेल करना। दिस बैलेंसेस बॉडी, माइंड एंड सोल। इसके काफ़ी सारी बेनिफिट्स हैं जो इस पर लिखा हुआ है। It may help in your cough, your cold, flu, any kind of swine flu, fever, headache, closed nose and many heart or lung problems. So just use this. Caution, precaution आपको ये लेना है. It is not suitable to inhale this fragrance from a close distance from this कपूरदानी। तो ऐसा आपको मन करेगा कि मैं पास से जाकर इसको सूंघूं, तो ऐसा कृपया ना करें। ये पूरी तरीके से घर में आसपास में ये सुगंध फैलेगी और आप इसको आराम से इनहेल कर सकते हो। यू कैन फील द रिलैक्सेशन। ऐसा लगेगा जैसे सर दुख रहा है और किसी ने हल्का सा बाम लगा लिया हो। बहुत अच्छा लगता है। हमने तो ट्राई किया है। आपको भी ये सोच समझकर अच्छे से पढ़ लिया करो क्या डायरेक्शंस ऑफ यूज़ दिए हुए हैं। मैं आपको समझाती हूँ इसे कैसे यूज़ करना है। इसको इस तरीके से आप प्लग इन कीजिए, स्विच ऑन, और इसके ऊपरी हिस्से में आप देसी कपूर के क्यूब्स रख दीजिए। मैं इसे 15-20 मिनट के हिसाब से रखती हूँ। आप भी कुछ इसी तरीके से रखना और बस एंजॉय द फ्रेग्रेंस। और प्लीज़ मास्क का इस्तेमाल करें जब आप भीड़ में हो। पहले तो घर से बाहर निकलने की कोई आवश्यकता नहीं है अगर इमरजेंसी ना हो तो। और प्लीज़ अपने और अपने परिवार का ध्यान रखें। मेरे हिसाब से आप अपनी इम्यूनिटी को जितना स्ट्रॉन्ग कर सको उतना स्ट्रॉन्ग कीजिए। कैसे करोगे? हेल्दी खाना खा के, हेल्दी एक्सरसाइज करके, हेल्दी रूटीन को फॉलो करके, मेडिटेशन करके, अपने माइंड, अपने सोल और अपनी बॉडी को रूटीन वर्क और किसी ना किसी प्रोडक्टिव काम में इंगेज रख के। सो स्टे हेल्दी, स्टे फिट। बाकी तो सारी जंग हर बार भारत लड़ लेता है, तो आगे भी हम लड़ ही लेंगे। और प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करना। और हाँ, सब्सक्राइबर बढ़ाओ यार। अपने फ्रेंड्स, कलीग्स, रिलेटिव्स को शेयर करो मेरा वीडियो और बोलो कि सखी रिद्धि को सब्सक्राइब ज़रूर करें।